ये नॉर्मल ब्रीदिंग है। अभी टंग फॉल। ये हो गया वो। ये हो गया एकदम। और अब ये तीसरा। इसमें क्या हो रहा है एक्चुअली? टंग एकदम पीछे चलेगी, एकदम बैक ऐसा। बस हो गए तीन टाइप के समझा। ये साइड में सो। टेढ़ा सो के मुंडी नीचे रखे तो टंग पीछे जाती नहीं, और टंग पीछे नहीं गई तो तुम्हारी घूरने का आवाज़ बंद हो जाता है ऐसा।